गहराई में कई राज छुपे हुए हैं जिसे हर कोई जानना चाहता है। आज विज्ञान ने भले ही कितनी भी तरक्की क्यों न कर ली हो, लेकिन कई राज ऐसे हैं जिसे विज्ञान ने आज तक नहीं सुलझा पाया। ऐसे ही एक अनसुलझी और रहस्यमय जगह है जो विज्ञान के समझ से भी परे है। दरअसल ये वीडियो हिंद महासागर और प्रशांत महासागर का है। ये दोनों महासागर अलास्का की खाड़ी में आकर मिलते हैं, लेकिन हैरानी की बात यह है कि इन दोनों सागरों का पानी आपस में नहीं मिलता। दोनों महासागर का पानी अलग अलग दिखाई देता है, जिसे आप स्पष्ट रूप से इस वीडियो में देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर है फ्लाइंग फिश। दोस्तों, अभी तक आपने मछलियों को सिर्फ पानी में तैरते हुए देखा होगा, लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चमत्कारी मछलियों के बारे में बताने वाला